नमस्कार दोस्तों, स्तुति इलेक्ट्रिक सेल्स एंड सर्विस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक सीलिंग फैन है। दोस्तों ये पंखा बड़ा ज़बरदस्त है। इस पंखे को पहचान लीजिए। ये पंखा दोस्तों हमारा एवरेडी का है। दोस्तों आज मुझे बताना है, ये मेरे जो पंखा बनाते हैं वीडियो उनके लिए नहीं समझिए, जो पंखा वापरते हैं वीडियो उनके लिए स्पेशल है। दोस्तों देखिए, इस पंखे को मैं कस्टमर आया दुकान में और मैंने देखा। दोस्तों देखिए, कोई पंखा अगर इस तरह का हो रहा हो, इस तरह से, और कस्टमर आपको बोले कि सेठ पंखा चलते तो एकदम अटक जाता है और खट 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 मारता है, तो समझ जाइए कि आपका शाफ्टिंग कटा है और उसके साथ साथ आपका वाइंडिंग भी गया हुआ है। दोस्तों इस टाइप पंखे आएंगे तो मैं क्या करता हूँ, मैं तो पहले बोल दूंगा कि भाई इस पंखे का कम से कम 550 खर्चा आएगा सही से काम करना है। तो उससे क्या होता है, कस्टमर आपका समय खराब नहीं करेगा, उसको बनाना तो बनाया नहीं चला जाएगा। दूसरी बात, ऐसा बोलने का कारण है दोस्तों, एक बोलने का कारण ये है क्योंकि ये पंखा देख पा रहे हैं, ये हमारा जो कवर है, ऊपर वाला कवर नीचे वाले कवर के अंदर घुसा हुआ है। अगर हमारा शाफ्टिंग एक दूसरे को पकड़ के रखे तो इसको खोलने में बहुत मेहनत लगता है, जल्दी खुलता नहीं है। तो इसके लिए मुझे ऐसा बोलना पड़ता है। और फिर साथ में यही बोलता हूँ मैं कि पंखा खोला, अगर आप बोले नहीं बनाने का है तो आपको मेरा सर्विस चार्ज देना पड़ेगा, जो भी लेना 20 रुपये 30 रुपये जब बोल देता हूँ मैं सामने से। इससे क्या होता है, फिर कस्टमर हमको बनाना तो बनाएगा, नहीं बना तो लेके जाएगा। दोस्तों मेरी आदत है इस तरह काम करने की। और हाँ दोस्तों, अब मुझे बोला हमारे जो पंखे वापरने वालों को, दोस्तों देखिए हर कोई पंखा सीलिंग फैन वापरता है। हम लोग क्या करते हैं, पंखे के अंदर थोड़ा सा आवाज़ आना शुरू हुआ, ऐसा नहीं कि आपका पंखा सही चल रहा था आवाज़ आना शुरू हुआ को मालूम पड़ेगा नहीं। लोग क्या करते हैं, पंखे में हल्का आवाज़ आया तो उस पर ध्यान देते नहीं हैं, फिर थोड़ा बढ़ गया तो भी ध्यान देते नहीं हैं। अभी इस कस्टमर ने क्या बोला पता हमको, बोला भाई ये पंखा किस कंडीशन में था, इतना आवाज़ कर रहा है, आपने ध्यान नहीं दिया। तो बोलते सेठ आवाज़ कर रहा था, मैं सोचा कि ये कहीं लड़ रहा होगा, और जबकि देखिए ये कितना ऊपर लगा हुआ है, इसमें लड़ने कोई चांस है नहीं है। फिर भी उन्होंने कहा मुझसे कि मैं सोचा कि कहीं लड़ रहा होगा, इसका आवाज़ आ रहा है। बोला आज क्यों नहीं क्या है फिर, अरे बोला सेठ आज तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, एकदम भयंकर आवाज़ आ रहा है और पंखा टक रुक जा रहा है, इसलिए मैं लेके आया। दोस्तों हमारा कहना ये है कि जब आपके पंखे में थोड़ा सा आवाज़ शुरू हो, उसी टाइम आप पंखा खोल के दुकान पर लेके जाएंगे तो हो सकता है कि आपका एक बेरिंग में काम हो जाए और ज़्यादा कुछ खर्चा ना आए। और हम लोग क्या करते हैं, ये पंखे को चलाएंगे ऐसे ही, जब पूरी तरह ख़राब हो जाएगा, इसकी जान निकल जाएगी, मर जाएगा समझ लो, तब लेके पहुँचे दुकान में, तो उससे क्या होता है, काम बढ़ जाता है। अब दोस्तों देखिए ये पंखा फिटिंग किया, देखिए पहले ये देखिए, मैं देखिए कितने कंडीशन बुरी है इसकी, इसके हाल देखिए। यानी कि शाफ्टिंग ऐसा नहीं खाली ऊपर कट गया है, ऊपर के साथ साथ नीचे भी कट गया होगा, और नीचे के साथ साथ आपका बेरिंग भी खराब हो गया होगा, और बेरिंग के साथ साथ आपका वाइंडिंग अगर अच्छा होगा तो हिट जरूर हो गया होगा। यानी अगर आप सोचेंगे कि बेरिंग डाल के हो जाएगा तो ऐसा होगा नहीं। और दूसरी बात चला दिखाता हूँ मैं, कस्टमर बोला हमको चलता पंखा। दोस्तों देखिए मैंने वाला लगा रहा हूँ, दोस्तों पंखा चालू तो है, लेकिन फिर भी आपको इस टाइप पंखे को बोलना है कि इसका वाइंडिंग गया होगा। मैं खोल दिखाता हूँ आपको, ग्राहक मंजूर हो तो खोलिए। दोस्तों देखिए, और दोस्तों इस टाइप के जो पंखे हैं, इन सब को आप शाफ्टिंग डालेंगे तो पंखा चलता नहीं सही से, क्योंकि इन सब का आपको ओरिजिनल शाफ्टिंग मिलने वाला नहीं है, तो पंखा इस तरह का बेकार हो जाता है। और दोस्तों मेरी आदत है, अगर मुझे ओरिजिनल पार्ट मिलने वाला होगा इस टाइप पंखों का तो ही बनाता हूँ मैं। दोस्तों देखिए, अभी हमने कैसे निकाल दिया है, इसको आप निकाल लें बाहर। दोस्तों हमने इस कस्टमर को 550 रुपये चार्ज किया है और हमारा कस्टमर बिल्कुल रेडी है, उसने कहा सेट जो भी है बना दो आप। और दोस्तों हमारा दुकान काफ़ी पुराना है, इसके लिए मुझसे कस्टमर बहुत जल्दी पड़ जाता है। और आपको दिखाता हूँ मैं इस स्टार्टर की क्या हालत हुई होगी। मेरा अंदाज, मेरा एक्सपीरियंस बता रहा है कि स्टार्टर की स्थिति बड़ी अच्छी तो नहीं होगी, बड़ी खतरनाक स्थिति होगा ये। और दोस्तों कभी भी आपको पंखा इस तरह फिटिंग नहीं करना है। इस तरह फिटिंग ये लोग क्यों किया पता नहीं है, मैं तो अभी साइकिल निकाल दूंगा, मैं डायरेक्ट पाइप इसके लगा दूंगा अपने पंखे को। दोस्तों कभी पंखा फिटिंग करें तो आप डायरेक्ट पाइप अटैच करें इसके अंदर, ना कि बीच में साइकिल रखें। दोस्तों देखिए इस तरह से आपको डंडी खोल देना है। अब दोस्तों आपको इस तीन स्क्रू खोल लेना है। दोस्तों मैं स्क्रू खोल लेता हूँ।
दोस्तों ये स्क्रू भी घुमाए ना, क्योंकि फाइन थ्रेड है, गुम हो जाएगा, बहुत दिक्कत करता है ये। और फिर आपको इस तरह से आपको ठोकना पड़ेगा, ठोकेंगे एकदम प्यार ठोकें ताकि चपटा ना हो जाए, क्योंकि फिटिंग बहुत दिक्कत करेगा ये। दोस्तों इस डिज़ाइन को साइड में रखें क्योंकि टूट जाता है वो। और हाँ दोस्तों, जब मैं पंखा लेता हूँ इस टाइप के तो ग्राहक के साथ साथ यही बोलता हूँ कि भाई आपका डिज़ाइन टूट भी सकता है। अब दोस्तों देखिए इसी कंडीशन क्या है, हमारा रोटर से स्टार्टर कितना अंदर घुस गया है। इसका कारण है कि हमारा शाफ्टिंग बहुत भयंकर कटा होगा। और दोस्तों देखिए हमारे बेरिंग का भी गाला बढ़ गया, इतना भयंकर कटा है, यानी पंखा एकदम। फिर आपको इस तरह से ठोकना है, इसको बाहर निकालना है। दोस्तों कोशिश करें कि आपका ज़्यादा ठोक करना ना पड़े, क्योंकि बॉडी पतले की है और बेंड हो जाएगा तो फिटिंग में काफ़ी मदद देगा ये। दोस्तों देखिए आपको इस तरह से निकाल देना है। हाँ दोस्तों देखिए अभी कितने बुरी हालत में है ये। दोस्तों मैं इसका ना वाइंडिंग भी करने वाला नहीं हूँ और ना हिसाब डालने वाला हूँ, ना बेरिंग डालने वाला हूँ। मैं डायरेक्ट स्टार्टर पूरा नया डालने वाला हूँ कंप्लीट, और साथ में दोनों बेरिंग डालूंगा नया। और दोस्तों मेरी आदत है, पैसे जो लेना लूँगा मैं, लेकिन काम में कभी कम्प्रोमाइज़ नहीं करता। और मेरी कोशिश रहती है, मेरे साथ साथ जो मेरे आदमी लोग हैं मैंने डांटते रहते खुद ही, कोई काम गलत हो जाए, जितना ग्राहक को बुरा लगेगा ना उससे मुझे बुरा लगता है। क्यों मैं सोचता हूँ हमेशा कि हमेशा ग्राहक के पैसे वसूलो, अपने फुकट पैसे चाहिए नहीं किसी का। और हाँ दोस्तों देखिए अभी स्टार्ट हमने ग्राहक को बोल दिया है कि अब आपका वाइंडिंग गया हुआ है, और अभी क्या करूँगा मैं स्टार्टर को डायरेक्ट भंगार में डालूंगा नहीं, इसको वार्निश कर दूंगा अच्छे से एकदम मस्त टकाटक पेपर के ऊपर, अंदर बाहर दोनों साइड वार्निश करके इसको लटका दूंगा मैं ऊपर। हमारे जहाँ आपने देखा स्टार्टर लटका, मैं दुकान जब वीडियो बनाया था हमने, वहाँ लटका दूंगा। उससे क्या होगा, कभी कोई सीलिंग फैन आया, समझिए आपने बोल दिया बेरिंग के लिए और पेपर आपको टूट गया, तो उस टाइम पे मैं इसको पंच करके लगा दूंगा इमरजेंसी सेवा में। उससे क्या होगा, हमारा ग्राहक नाराज भी नहीं होगा और हमारा काम भी हो जाएगा। तो उससे मेरा तरीका है काम करने का। उससे क्या होता है, कभी कोई डर नहीं है, कोई स्टार्टर ख़राब हो जाए या आपका पेपर झड़ जाए, आपको कोई खतरा नहीं रहेगा, आप आराम से ऐसा कर सकते हैं। अब दोस्तों देखिए अभी आप डालेंगे, अगर स्टार्टर को नहीं डालने का है तो मैं आपको दिखा दूँ। देखिए आपका स्टार्टर, आपको क्या क्या देखना है इसके अंदर, अगर स्टार्टर मैच करना है तो आपको जितना दिख रहा है आपको सेम लंबाई होना चाहिए बराबर, और आपका ये तो बराबर रहेगा ही, क्योंकि आप घुसाएंगे इसके अंदर। देखिए अगर दूसरा बैठेगा नहीं, अगर सेम नहीं होगा तो देखिए सेम रहेगा तो ये होगा। और प्लस आपका हाइट जो है ये स्टार्टर और रोटर एकदम सेंटर में आना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने स्टार्टर मैच किया और इस तरह से रह गया। मैं आपको फिटिंग फिर दिखाता हूँ, ऐसा रह गया या फिर ऐसा चला गया। ऐसा है तो भी पंखा गर्म होगा, बड़ा स्पीड नहीं आएगा, पंखा जल जाएगा। ऐसा है तो भी गर्म होगा, स्पीड नहीं आएगा, जल जाएगा। पंखा हमेशा आपका रोटर और स्टार्टर इस तरह होना चाहिए एकदम सेंटर में। जितना सेंटर में रहेगा उतनी आपके बनाए हुए पंखे की लाइफ अच्छी रहेगी, पंखा गर्म नहीं होगा और कस्टमर कंप्लेंट नहीं कर पाएगा। इस बात का ध्यान रखें, जब भी आप स्टार्टर मैच करना हो तो आप कुछ भी करें, कैसे भी करें, लेकिन आपका स्टार्टर एकदम सेंटर में आना चाहिए। या सीलिंग फैन हो, टेबल फैन हो, या मोटर फिटिंग कर रहे हो, कोई चीज़ फिटिंग करें, आपके हमेशा कुछ होनी चाहिए कि आपका स्टार्टर और रोटर एकदम सेंटर में रहेगा। अब दोस्तों देखिए अपने को बेरिंग डालने का है तो मैं दोनों बेरिंग निकाल लेता हूँ। हाँ दोस्तों देखिए हमने बेरिंग लाया नया। दोस्तों हमारा बेरिंग जो है SCH कंपनी का है। दोस्तों मेरी आदत है हमेशा मैं SCH का ही बेरिंग वापरता हूँ, और इसके अलावा किसी ग्राहक को चाहिए SKF का तो भी डाल देता हूँ मैं। लेकिन बहुत कम लोग मिलते हैं SKF वाले, अभी आज तक कोई मुझे मिला नहीं है कि SKF की बेरिंग डलाया हो। ज़्यादातर SCH के डालते हूँ मैं, और SCH के 2 बेरिंग डालता हूँ मैं। 250 रुपये चार्ज करता हूँ मैं। लोग कम में भी करते होंगे लेकिन मैं नहीं करता हूँ, मैं तो सीधा 250 रुपये ही दूँगा। मेरे चार्ज फिक्स है, और यहाँ के लोग लगभग जानते हैं मेरे को कि भाई साहब का चार्ज किस तरह का है, और ज़्यादा इसलिए भाव भी नहीं करते मेरे से। देखिए फिर आपको इस बेरिंग को निकाल लेना है। दोस्तों दोनों बेरिंग निकाल लेता हूँ मैं। दोस्तों ये गैस के भट्टी के बर्नल है, इसको आप जरूर लाएं। खास करके ये जो पतले वाली बॉडी वाले पंखे हैं, जो जितने पतले वाली बॉडी वाले पंखे होंगे इनको बहुत ज़रूरत है इसकी। बॉडी थोड़ा भी आउट हो जाता है तो पंखा फिटिंग में बहुत तकलीफ होती है अपने को, तो इसके लिए हमेशा ऐसा लेके आए। इससे क्या होगा, आपको पंखा फिटिंग करने में अच्छा रहेगा, और आपके बनाए हुए पंखे में कोई झंझट नहीं रहेगी, पंखा चलेगा टाटा।
सब कुछ साफ़ कर दें, काफ़ी कचरा है इसके अंदर। लगता हमारे ग्राहक ने भाई ने इसमें तेल भी डाला होगा। दोस्तों हमारा जो एरिया है ये थोड़ा एकदम वीआईपी एरिया नहीं है, यहाँ पर सब मिडिल क्लास के लोग रहते हैं, तो लोग खुद जुगाड़ लगाते रहते हैं कि क्या किया जाए। दोस्तों आप बेरिंग कोई भी डालें, सब में ग्रीस भरना ही चाहिए, और मैं भरता ही हूँ। और हाँ, अभी मुझे एक बात याद आ गया, एक मित्र ने मुझे कमेंट किया था कि सर आप बेरिंग में ग्रीस डालते हैं एक साइड से डालते हैं और दूसरी साइड डालते नहीं है। भाई बेरिंग ग्रीस भरेंगे दबा के आप, अपने आप तो साइड चला जाता है वो, ऐसा नहीं कि हर साइड आपको सील निकाल देना है, सिर्फ एक साइड निकाल के। हाँ दोस्तों देखिए, हमने ग्रीस भर दिया दोनों बेरिंग में। दोस्तों ग्रीस भरेंगे और आपको जो सील वाला भाग है हमेशा आपको नीचे रखना है और जो खुला भाग है ऊपर रखना है। क्यों? क्योंकि आप पंखा इस तरह रहेगा, जब पंखा गर्म होगा तो ग्रीस आपको नीचे गिर सकता है। तो उसके जो सील लगा भाग है आप नीचे रखिए, जो खुला भाग है ऊपर रखिए। दोस्तों ग्रीस भरने के बाद में डब्बा तुरंत बंद कर देना है आपको, डब्बा बंद करना नहीं भूलना है। दोस्तों इसके अंदर भी कचरा है, इसको भी साफ कर दे और आप बेरिंग ठोक दें। दोस्तों बेरिंग ठोकेंगे आप, हमेशा आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आपको अंदर वाले कोन पर नहीं मारना है, केवल बाहर वाले कोन पर मारना है, इस तरह से आराम से ठोके। और दोस्तों आपको रिपेयरिंग काम करने का है तो एक लादी जरूर खरीद के लाएं। लादी से क्या होता है, आपको काम करने में बड़ी आसानी होती है, तो एक लादी जरूर खरीद लाएं। दोस्तों सारा चीज़ पहले चेक कर लें ताकि आपको काम करने में टेंशन ना हो, फटाफट हो जाए। दोस्तों आपको ये भी देख लेना है, कभी कोई नया शटर भी यहाँ बेंड रहता है तो ऐसा ना हो, सब देख के ही तभी डालें। दोस्तों आपको इस तरह से डाल देना है, दबा देना है। दोस्तों बैठ गया हमारा ये। अब दोस्तों देखिए, अभी आप डालेंगे तो रोटर रखेंगे इसके ऊपर। और दोस्तों आपको नीचे वाला कवर लगाने से पहले आपको चेक कर लेना है कि आपका वाइंडिंग कहीं गड़बड़ तो नहीं हुआ है, क्योंकि शॉर्ट रखा रहता है, मार्च में लग गया, चोट लग जाए नहीं बताएगा, फिर आपको क्या होगा, फिटिंग कर देंगे और फिर काफ़ी दिक्कत हो सकता है। क्योंकि बेरिंग नया है तो शाफ्टिंग टाइट घुसेगा उसके अंदर, सीधी सी बात है, चाहे वो खोलने में बहुत दिक्कत होगा। इस पंखे के अंदर बराबर ध्यान रखना है आपको हर चीज़, ताकि दोबारा खोलना ना पड़े। आप हमेशा कोशिश करें इस पंखे को फिटिंग करते समय एक बार में काम करेंगे, ऐसा सोच के रखें आप। दोस्तों देखिए, आपका रोटर स्टार्टर एकदम सेंटर में है, इस तरह से आपका हमेशा सेंटर में होना चाहिए। आप कोई भी स्टार्टर मैच नहीं कर देना है, कोई भी स्टार्टर मैच कर देंगे तो पंखा सही चलेगा नहीं, और जिस कस्टमर ने आपको 550 रुपये दिया होगा तो आपको छोड़ेगा नहीं फिर। इसके लिए हमेशा आप काम हमेशा अच्छा करेंगे। फिर दोस्तों देखिए, आपको एकदम बराबर सेंटर में लाके ठोकना है आपको, क्योंकि एक बार ये लग गया ये घूमता नहीं है, तो आपको बराबर सेंटर में लाके ठोकना है। दोस्तों ज़्यादा टाइट रहता है तो मैं क्या करता हूँ, इसको अपने प्रेस मशीन से दबा देता हूँ मैं। दोस्तों काफ़ी टाइट है ये, लगता है मुझे। और दोस्तों मैं इसको ठोकता नहीं हूँ, क्योंकि क्या होता है, ये पतले बॉडी बैंड रहता, चपटा रहता है। दोस्तों काफ़ी नीचे है ये। दोस्तों दबाने से पहले क्या करता हूँ मैं, हमेशा एक इसको लगा लूँगा तब दबाऊँगा, क्योंकि क्या होता है इसमें कभी जब दबाएंगे प्रेस से तो घूम भी सकता है, ये घूम जाएगा। तो इसके अंदर कैसे हमने कहा पहले से ही, ऊपर कवर नीचे वाले कवर में अटका रहता है, तो फिर घुमाना बहुत मुश्किल होता है, तो इसके लिए मैं चलाता हूँ। दोस्तों देखिए, अब मैं अपने प्रेस मशीन से दबा दूँगा इसको। दोस्तों दबाएंगे और तो आपको ध्यान ये देना है कि आपका कवर बेंड ना हो जाए, बड़े प्यार से दबाना है दोस्तों, बस इतना दबाना है।
दोस्तों देखिए हमारा पंखा लगता है फ्री हो चुका है और फिटिंग हो चुका है। इस तरह से काम करेंगे, आपके किए हुए काम में कंप्लेंट भी नहीं आएगा और कस्टमर खुश। 550 दिया, लेकिन आपसे कंप्लेंट नहीं करेगा वो कि वैसा मैंने आपको 550 दिया था। दोस्तों पैसा बड़ी चीज़ नहीं है, आप हमेशा काम अच्छा करेंगे तो ग्राहक ये सोचता ही नहीं है कि आपको 550 दे के गया है। वो वही काम अपने समझो 300 पर लिया इस काम का और काम सही नहीं हुआ तो फिर बोलेगा यार 300 चला गया फुकड़ में। तो आप पैसे जो लेना लीजिए, लेकिन काम हमेशा एकदम टकाटक, एकदम टन, एकदम फर्स्ट क्लास करना है आपको। दोस्तों सभी नट को आपको बार बार टाइट करना है, एक साथ नहीं कर देना। हमने आपसे पहले कहा कि ये कोशिश करें इन पंखों दोबारा खोलना ना पड़े। दोस्तों देखिए पंखा घुमा, थोड़ा जाम दिख रहा है, ये तो जाम दिख रहा है तो क्या करें, आपको एक फटका देना है। फटका कहाँ देंगे आप, समझिए कि आप खाली बेरिंग को मारना है, आपको कवर को नहीं मारना है। ये समझिए बेरिंग हमारा यहीं पे है, तो एक फटका आराम से एकदम आराम दे दे, बस एक फटका। दोस्तों देखिए हमारा पंखा एकदम फ्री हो चुका है। सिर्फ एक ही फटका देना था। इस पंखे को ज़्यादा ठोक नहीं सकते, अगर पंखा फ्री हो गया तो उसको छोड़ दे ऐसे ही। ज़्यादा ठोक ढक करेंगे तो फिर आपसे पंखा ले लेगा ये। दूसरी बार फिर से वाइंडिंग चेक कर लेता हूँ मैं। बस वाइंडिंग हमारा ओके। अब दोस्तों देखिए अपने फिटिंग करने का है तो मैं साइकिल खोल लूँगा और साइकिल खोल के मेरे पास रख दूँगा मैं, क्योंकि मेरी आदत है हमेशा मैं इस तरह कोई काम आएगा तो ग्राहक से पूछता भी नहीं हूँ कि भाई क्या करना है। मैं हमेशा काम करता हूँ मेरे हिसाब से। कोई दुकानदार कैसे भी काम करे, लेकिन मेरे पास लाएगा तो मैं काम करूँ मेरे सिस्टम से ही। तो आपकी भी आदत होनी चाहिए, हमेशा काम आप अपने सिस्टम से करें। जो काम आपको लगता है कि मैं इस तरह से काम बेहतर करता हूँ, हमारे बनाए हुए पंखे, हमारे बनाए सामान चलते अच्छे, तो हमेशा आपको अपने तरीके से काम करना चाहिए। दोस्तों हमेशा पंखा फिटिंग करेंगे, आपको डायरेक्ट इस पाइप को स्टार्टर के अंदर कनेक्ट करना है, ना कि बीच में साइकिल लगाना है। तो साइकिल उन्होंने क्यों लगाया पता नहीं है, क्योंकि साइकिल लगाने से ऐसा भी तो है नहीं कि हाइट बढ़ जाएगा। और लगभग 1-1.25 इंच हाइट बढ़ रहा है, 1.25 इंच में क्या लेने देना। अब दोस्तों मैं इसको पाइप टाइट करता हूँ। दोस्तों एकदम फुल टाइट करें आप, ढीला ना छोड़ें साइकिल को, इस पाइप को। लोग क्या करते हैं ढीला छोड़ते हैं, आपको ढीला नहीं छोड़ना है। और हाँ दोस्तों लगता है कंपनी भूल चुकी है, इसमें होल मारा ही नहीं है। ये देखिए नया लोचा। दोस्तों ऐसा भी होता है, देखिए न्यू स्टार्टर में डाला है फिर भी इसके अंदर होल नहीं है, क्यों नहीं है पता नहीं है। और दोस्तों अगर ऐसा तो क्या करूँ पता है, ये देखिए यहाँ पे एक होल है अर्थिंग के लिए, तो मैं अपना जो ये यहाँ लगा देता हूँ। हाँ यहाँ लग जाएगा ये। अब इससे देखो इसको कौन सा लगेगा। हाँ दोस्तों ये अर्थिंग वाला जगह है, मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ, क्योंकि दोबारा कौन निकालेगा स्टार्टर को। मेरे दूसरा स्टार्टर पड़ा हुआ है, लेकिन इससे कोई दिक्कत तो होता नहीं है, इसलिए मैं यहाँ लगा दे रहा हूँ। हाँ दोस्तों देखिए हमने कहाँ लगाया अपना कनेक्टर। लेकिन अब क्या करें, इसको ऐसे लगाना पड़ेगा, या तो फिर से स्टार्टर बंदी करें। अब स्टार्टर बंदी करने की जरूरत तो है नहीं, तो इसलिए मैंने कनेक्टर ऐसा लगा दिया। दोस्तों हमने ढीला किया था, इसको फिर टाइट कर दूँगा। हाँ दोस्तों इससे हमारा कॉमन जो है रेड है, तो इसको कैसे करता हूँ मैं। दोस्तों कैसे किसमें करेंगे, रनिंग स्टार्टिंग आपको लगाना है कैपेसिटर में। और दोस्तों देखिए हमारा काला वाला रनिंग है और पीला वाला स्टार्टिंग है, तो इसमें जोड़ दे रहा हूँ मैं। दोस्तों देखिए हमारा पंखा बराबर चल रहा है, फर्स्ट क्लास। मैं इसे दिखाता हूँ। दोस्तों अगर कनेक्शन आपका सही हो जाएगा तो आपका पंखा उल्टा से दोनों चलना चाहिए, कनेक्शन सही हो जाएगा तो। और कनेक्शन सही नहीं होगा तो आप पंखा चलाएंगे एक साइड चलेगा और दूसरी साइड नहीं चलेगा। अब दोस्तों को सप्लाई कहाँ देंगे, और सप्लाई आपको देना है रेड में और ब्लैक में। जो येलो है उसको आपको बीच में लगा देना है खाली जगह पे। अब दोस्तों मैं इसे कैसे कर देता हूँ।
हाँ दोस्तों देखिए हमने कनेक्शन कर दिया है और हमारा पाइप भी टाइट कर दिया है, एकदम पंखा हमारा रेडी हो चुका है। और दोस्तों मैं आपको चला दिखा रहा पूरी तरह से। दोस्तों कभी आप स्टार्टर मैच करेंगे तो जो तरीका बताया हमने आपको उस तरह मैच करना है। हमेशा आपको नीचे हाइट और ऊपर हाइट सब देख लेना है परफेक्ट। दोस्तों देखिए हमारा ये सीरीज में ही है, कोई आवाज़ नहीं कर रहा है, फर्स्ट क्लास चल रहा है। और हमेशा आप पैसे वसूल काम करें, आपकी कोशिश होनी चाहिए। और दोस्तों आशा करता हूँ मैं कि आपको स्टार्टर मैच करने के बारे में पूरी तरह समझ में आया होगा। दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए। और दोस्तों अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों सब्सक्राइब करने में कोई खर्चा नहीं है, इसलिए आप बिंदास सब्सक्राइब करें और डरे नहीं। जो मेरे वीडियो है हमेशा आपके लिए सहायक ही रहेंगे, आपको हमेशा फ़ायदे पहुँचाएंगे, नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप दूसरों को भी शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और लोगों को मिल सके। और दोस्तों कुछ समझना तो कमेंट करें, मैं आपको पूरी सहायता करूँगा। दोस्तों आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।